एंड जब ये कार जो है थर्ड टाइम शोरूम में आ रही है, 2 बार इससे पहले भी आ चुके हैं सस्पेंशन नॉइस इश्यू की वजह से ही, बट वो अभी तक रिजॉल्व नहीं हुआ है। लेकिन अब इन्होंने जो प्रॉब्लम शो करी है वो पूरे बैच में ही है। वीडियो शुरू करने से पहले एक इम्पॉर्टेंट अपडेट ये है कि अगर आप महिंद्रा स्कॉर्पियो एन या महिंद्रा XUV700 ओन करते हैं तो एक इम्पॉर्टेंट अपडेट सामने आया। जो महिंद्रा ने 1 जुलाई 2022 से 11 नवंबर 2022 के बीच मैन्युफैक्चर हुई मैनुअल ट्रांसमिशन महिंद्रा स्कॉर्पियो एन और XUV700 को रिकॉल किया है, जहां बेल हाउसिंग के रबर बेल को इंस्पेक्ट किया जाएगा और इन केस कोई प्रॉब्लम मिलती है तो उसे रिप्लेस किया जाएगा। अगर आपकी कार इन डेट्स के बीच मैन्युफैक्चर हुई है तो आप जल्द से जल्द अपनी कार को सर्विस सेंटर लेकर जाइए। आगे बात करते हैं महिंद्रा XUV700 में सस्पेंशन से साउंड आने के एक इशू की। तो चैनल के व्यूअर मिस्टर विशाल ने कुछ वीडियोस चैनल पर शेयर करे जहां उनकी कार में सस्पेंशन सेटअप से काफ़ी नॉइस आ रही थी, चाहे गाड़ी चल रही हो या स्पीड ब्रेकर के ऊपर गुजरते वक्त। सबसे पहले आप वो वीडियो देख सकते हैं जहां आप क्लियरली एक आवाज़ सुन सकते हैं जो काफ़ी अनोइंग है और ऐसी साउंड के साथ आप गाड़ी नहीं चला सकते। सो हेलो फ्रेंड्स, ये XUV700 है। इसकी सस्पेंशन नॉइस सुनिए एक बार। एंड जब ये कार जो है थर्ड टाइम शोरूम में आ रही है, 2 बार इससे पहले भी आ चुके हैं सस्पेंशन नॉइस इश्यू की वजह से ही, बट वो अभी तक रिजॉल्व नहीं हुआ है। लेकिन अब ये मैंने ट्वीट किया था तब इनका रेस्पॉन्स आया और दोबारा थर्ड टाइम मैं कार लेके आया हूँ। अब इन्होंने जो प्रॉब्लम शो करी है वो पूरे बैच में ही है। XUV700 के पूरे बैच में ही दिक्कत है। तो ये आपकी कार में भी हो सकती है, प्लीज़ इसको चेकआउट करवाओ। एंड जो इशू है ये देखिए, सस्पेंशन जो है ये मुड़ा हुआ है, बैंड है एंड ये बार बार बॉडी के टच हो रहा है, जो नॉइज़ आती है बहुत बेकार। सो ये पूरा पार्ट ही चेंज कर रहे हैं। मे भी कार रिप्लेस करानी पड़े अगर ये पार्ट चेंज करने के बाद भी ठीक नहीं होता है तो। सो चेक इट। तो आपने देखा किस तरह की साउंड यहाँ वीडियो में आ रही थी और 3 बार ऑलरेडी मिस्टर विशाल इस इशू के लिए सर्विस सेंटर जा चुके हैं और अभी तक रिजोल्यूशन नहीं हुआ है। मिस्टर विशाल को यहाँ बताया गया कि सस्पेंशन की स्प्रिंग रियर साइड में चेंज करी जाएगी और तब शायद इशू रिजॉल्व हो जाए। हालांकि उनका कहना था कि वो श्योर नहीं है कि इसके बाद भी साउंड जाएगी कि नहीं। एक और टेक्निकल सर्कुलर महिंद्रा की तरफ से रिसेंटली रिलीज किया गया था जहां सेम प्रॉब्लम को एड्रेस किया गया था और सर्कुलर में बताया गया था टू रिजॉल्व गुड साउंड इशू। तो कुछ बैच की कार्स में ये प्रॉब्लम भी है जहाँ लोअर कंट्रोल आर्म की बुश चेंज करने की बात करी गई है। मिस्टर विशाल को भी मैंने ये सर्कुलर फॉरवर्ड किया और शायद ये प्रॉब्लम यहाँ पर हो, पर इस तरह के क्वालिटी इशू देखकर ट्रस्ट इशू आना जायज़ सी बात है। और मिस्टर विशाल ऑलरेडी 3 बार सर्विस सेंटर विजिट कर चुके हैं और फिर भी अभी तक प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं हुई है। हालांकि मे बी सस्पेंशन में साउंड की ये प्रॉब्लम रिसेंटली आइडेंटिफाई होने के बाद उनकी हेल्प हो सके। और आगे की अपडेट मिस्टर विशाल की कार में आपको ज़रूर देखने को मिलेगी एक और वीडियो के थ्रू। और अगर आपकी कार में भी ऐसा कुछ इशू है तो उसे सर्विस सेंटर ज़रूर ले जाएं और ये वीडियो उन्हें ज़रूर दिखाएं। और इन केस किसी और स्कॉर्पियो एन, महिंद्रा XUV700 या किसी और ब्रांड की कार के ओनर को कुछ इस तरह की प्रॉब्लम है तो वो हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक, ईमेल के थ्रू मैसेज कर सकते हैं ताकि हम इन प्रॉब्लम को आगे तक पहुंचा सके। होपफुली ये इशू फिलहाल महिंद्रा जल्द से जल्द रिजॉल्व करेगा। चलता हूं मैं, मिलूंगा आपसे जल्दी एक नए वीडियो के साथ। टिल दैट टाइम दिस मी साइनिंग ऑफ। जय हिंद।